तो दोस्तों आपको आगरा के लिए मैं एक मैजिक विंडो दिखाता हूं मैं, जैसे कि आप मेरे सामने देख पा रहे हैं। ये आपको बाहर से बंद लगेगी। अब मैं आपको ये बोतल अंदर से फेंक कर दिखाऊंगा और ये बाहर आ जाएगी। देखिए, देखा नहीं आपको दिख गई ना मैजिक विंडो। बेसिकली इसका यूज जो होता था वो वेंटिलेशन के लिए होता था। बाहर से दुश्मन देखेगा उसका चकमा देने के लिए, बाहर से दुश्मन देखेगा उसे दिखेगा बंद है, लेकिन आप अंदर से देखेंगे तो वेंटिलेशन के लिए पूरी खिड़की बनी हुई है। यहां से देखिए, एक तरह से पूरी खिड़की बनी हुई है ठंडी ठंडी हवा आने के लिए।